कड़ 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 कड़, अगर आपके घुटने में से चलते फिरते उठते बैठते सीढ़ियां चढ़ते उतरते कड़ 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 की आवाज आती है, और आपने बहुत सारे डॉक्टरों को दिखा लिया, बहुत सारे पेन किलर खा लिए, बहुत सारी एक्सरसाइज कर ली, बहुत कैल्शियम खा लिया, और फिर भी कड़ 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 की आवाज खत्म नहीं हो रही, तो आज मैं आपको एक ऐसी मसाज बताने जा रहा हूँ जिसको आप करोगे और जैसे मैं बता रहा हूँ बिल्कुल वैसे ही करोगे तो आपकी चाहे जो मर्जी उम्र हो, आपका जितना मर्जी पुराना कड़कड़ की आवाज हो, जितना मर्जी पुराना दर्द हो, वो बिल्कुल ठीक होगी। बस आप शर्त ये है कि आपने मसाज जैसे मैं बता रहा हूँ बिल्कुल वैसे करनी है। मेरे पास तो यहाँ पर बॉडी लोशन है, मैं बॉडी लोशन यूज कर रहा हूँ। आप चाहे इसमें सरसों का तेल यूज कर सकते हो, तिल का तेल यूज कर सकते हो, नारियल का तेल जिसको हम गिरी का तेल बोलते हैं वो भी यूज कर सकते हो। हमारे यहाँ नी में एक पटेला होता है जिसको हम नॉर्मल भाषा में कटोरी बोलते हैं। वो कटोरी बेसिकली नीचे नी के साथ चिपक जाती है, जिसकी वजह से हमारे घुटने से कड़कड़ की आवाज आती है। उस कटोरी को थोड़ा सा ऊपर उठकर, हमारे पटेलों को थोड़ा ऊपर उठकर चलना चाहिए। आपने यहाँ पर तेल लगा लिया कटोरी के चारों तरफ, और आपने नीचे से ऊपर तक मसाज करनी है। अब देख लीजिए मैं जैसे मैं कर रहा हूँ, बिल्कुल नीचे से ऊपर, नीचे से ऊपर। देखो इनको कितना दर्द हो रहा है करते ही, क्योंकि जैसे ही आप इसको नीचे से ऊपर करोगे हमारे जो पटेला के आसपास के मसल्स हैं वो रिलीज होंगे, रिलैक्स होंगे, और जो हमारा पटेला चिपक कर चल रहा है वो पटेला रिलीज हो जाएगा, उठकर चलेगा, और कड़कड़ की आवाज बिल्कुल खत्म हो जाएगी। बिल्कुल आप एक बार देख लीजिए, नीचे से ऊपर जैसे मैं कर रहा हूँ बिल्कुल वैसे ही करनी है। और दूसरा, आपने घुटने की बैक साइड पे बॉडी लोशन तेल कुछ भी लगा सकते हैं। उसको आपने अपने हाथ से मुट्ठी बनाकर नीचे से ऊपर मसाज करनी है। देखिए हल्का सा प्रेशर डालना है और नीचे से ऊपर लेकर जाना है। हल्का सा प्रेशर डालेंगे, नीचे से ऊपर लेकर जाएंगे। ये दोनों मसाज आपने दिन में 20 से 25 बारी करनी है, और दिन में 2 बारी करनी है, और 1 महीने तक करें। आपका घुटने का जितना मर्जी पुरानी घुटने में से कड़कड़ की आवाज आती है बिल्कुल ठीक होगी। आपकी फैमिली में या आपके जानकारी में कोई ऐसा व्यक्ति है जिसके घुटने से कड़कड़ की आवाज आती है, तो ये प्लीज वीडियो उसके साथ शेयर करें ताकि उसको भी इसका फायदा हो सके।